तो जी सर्दियाँ शुरू होते ही जो लोग इस तरह से खांसी करते हैं उनकी खांसी खत्म और साथ में जमी हुई बलगम भी खत्म। बहुत ही पावरफुल रेमेडी लेकर हाजिर हुई हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसे कहवे की रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही पावरफुल है, जिससे अब आपको डॉक्टरों के चक्कर लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कुछ दिनों पहले मुझे बहुत ही ज़्यादा गंदा वाला कफ और फ्लू हो गया था, तो मैंने ये रेमेडी बनाकर आजमाई है। बहुत ही पावरफुल है। तो इस कहवे के इस्तेमाल से मेरा नज़ला ज़ुकाम और खांसी बिल्कुल ठीक हो गई। तो इस कहवे को बनाने के लिए यहाँ पे आपने एक अदद सॉस पैन ले लेना है और इसके अंदर आपने 1.5 कप पानी शामिल करना है। तो यहाँ पे हम 1.5 कप पानी शामिल करते हैं। साथ ही इसके अंदर हम कुछ इंग्रेडिएंट्स शामिल करेंगे। साबुत खुश्क धनिया 1 टीस्पून, 2 टेबलस्पून गुड़, हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून। तो ये तमाम चीज़ें हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। तो इसको हम अच्छी तरह से पका लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमने कूंडी ले लेनी है और इसके अंदर ये कुछ मसाला जात हमने लिए हैं, ये घर पर ही आपको मौजूद मिल जाएंगे। जिसमें अदरक का 1 इंच का टुकड़ा ले लिया है, 3 से 4 यहाँ पे लौंग लिए हैं, 2 अदद सब्ज इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा और 6 से 8 अदद काली मिर्चें ले ली हैं। तो ये तमाम चीज़ें हम कूंडी के अंदर डाल लेंगे और इसे हमने कूट लेना है। तो अच्छी तरह से हम इसे कूट लेंगे। तो क्या आपको ये पता है, नज़ला ज़ुकाम के लिए ये कहवा बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। इसमें मौजूद तमाम इंग्रेडिएंट्स बलगम को पतला करते हैं और गले के दर्द में आराम देते हैं। बहुत ही ये पावरफुल रेमेडी है। तो इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छी तरह से कूट लिया और यहाँ पे हमने ये इस पानी के अंदर इसको भी शामिल कर देना है। तो इसे हमने 5 मिनट के लिए बहुत ही अच्छी तरह से पका लेना है, मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर। अच्छी तरह से इसे पकाने से ये होगा कि इसका जो सारे का सारा अर्क है वो इस कहवे के अंदर आ जाएगा। और हमने इसके अंदर 1.5 कप पानी का शामिल किया था और ये पानी हमारे पास 1 कप रह जाना चाहिए। इतना आपने इसे पका लेना है। इस कहवे के अंदर मौजूद जो इंग्रेडिएंट्स हैं, अदरक है, अदरक मैदे की तेजाबियत को ख़त्म करता है। खुश्क धनिया जो है वो पेट से जुड़े तमाम मसाइल को ख़त्म करता है। सब्ज इलायची खाना हजम करने में बहुत मददगार साबित होती है। हल्दी जो है वो जिस्म में इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। इसके साथ ही साथ जो लौंग है वो दर्द में रिलीफ देता है। काली मिर्च जो है उसके अंदर एंटीबायोटिक मौजूद होती है। दालचीनी जिस्म की सोजिश को ख़त्म करती है। तो अब आप खुद बताएं कि ये कहवा कितना ज़्यादा मुफीद है नज़ला ज़ुकाम के लिए। तो ये कहवा मैंने खुद बनाकर पिया है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी रिलीफ मिला है। तो जो लोग बीमार हैं वो डॉक्टर के पास जाने से पहले इस कहवे को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत पेश नहीं आएगी। तो ये कहवा बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है नज़ला ज़ुकाम के लिए। अभी उठें, अभी बनाएं और अभी पिएं। तो इसी के साथ मुझे लाजमी बताइएगा कि मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स मुझे किस मुल्क और किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। और कमेंट बॉक्स में भी लाजमी बताइएगा कि आपको मेरी ये आज की मज़ेदार सी वीडियो कैसी लगी। और आप सबका मेरी वीडियो को देखने का और पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलें जी, उम्मीद करती हूँ मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरी आज की रेमेडी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ अता करे, आपके रिज़्क़ में ढेरों ढेर बरकत अता करे, आपको मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा की हाज़िरी नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो इसी के साथ मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलती हूँ आपसे एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।